हाय फ्रेंड्स, मैं भवनाथ योगी। ये जीतो का इंजन है, महिंद्रा का जो जीतो आता है। ऑयल पंप फेल होने के कारण इसकी क्रैंक सीज हो गई थी, तो हमने क्रैंक सही करा के कनेक्टिंग रॉड नहीं डाली है इसमें। ये इसका वेट है और ये इसकी क्रैंक। ये इस पर क्रैंक सेंसर आता है, वो इसी गिरारी पे काम करता है। और ये ऑयल पंप के लिए इन दोनों की टाइमिंग होती है। टाइमिंग नहीं मिलाते तो ये आपस में टकरा सकते हैं। देखिए इसके बीच में गैप बता रहा है अभी। और इस गिरारी पे 2 मार्क आते हैं और उस पे 1 मार्क आता है। दोनों को आमने सामने मिला देंगे तो ये वेट सही टाइमिंग आएगी इनकी। देखिए ठीक है। और ये बुलेट ये ऑयल पंप को गाइड करता है। यहाँ पे ऑयल पंप की जाली लगेगी 10 mm के बोल्टों के साथ। इसकी क्रैंक लॉक करने के लिए स्लॉट आता है। ये यहाँ पे खुल जाएगा, खुल के इसमें 8 mm के अलंकी डाल के यहाँ से ये लॉक हो जाएगा। ये ऑयल पंप को लुब्रिकेट करने के लिए सिस्टम है। यहाँ से ऑयल की लाइन आती है और ऑयल इससे निकलता है प्रेशर से। ये इसका थ्रस्ट वाशर है, इसमें 2 थ्रस्ट वाशर लगते हैं। एक यहाँ क्रैंक के नीचे इस प्लेट के नीचे आ जाएगा और दूसरा इस प्लेट पे लग जाएगा। थ्रस्ट वाशर कैसे लगता है ये भी आपको मैं बताऊँगा। इसमें ये स्लॉट दिया हुआ है, ये देखिए यहाँ पे ये कट का निशान है। ये फिक्स हो गया इसमें, अब ये यहाँ से हिलेगा नहीं। ये यहाँ पे स्लॉट आते हैं, ये क्रैंक की साइड रहेंगे दोनों साइड। ये ऐसे आप ऐसे लगा दोगे तो ये उल्टा हो जाएगा। यहाँ पे ऑयल वगैरह कुछ नहीं चलेगा, क्रैंक सीज हो सकती है। ये सदा ऐसे लगाएं। ऑयल पंप की जाली के लिए यहाँ पे पैकिंग लगा दिया है। ऑयल पंप के लिए यहाँ पे ये जाली भी लगा दिया है। अब अपन यहाँ पे दूसरा वाला कंपोनेंट रखेंगे। ये 2 पार्ट्स में आता है। इसको अगर यहाँ पे थ्रस्ट वाशर लगा के सीधा रखेंगे तो थ्रस्ट वाशर नीचे गिर सकता है। इसके लिए भी आपको मैं बताऊँगा क्या होगा। थ्रस्ट वाशर ग्रीस से चिपका के लगा रहे हैं। महिंद्रा का डीजल इंजन आता है। डीजल इंजन दोनों कंपोनेंटों को आपस में चिपका दिया है। ये ट्यूब लगाई है, देखिए यहाँ पे ये बाहर आ गई है ट्यूब। ये लीकेज वगैरह नहीं होने देता ट्यूब। इसके 12 mm के बोल्ट आते हैं। देखिए ये सारे टाइट कर देंगे। टाइट करते टाइम ध्यान रखना चाहिए, साथ साथ में क्रैंक को घुमाते देखते रहिए। ये टाइट हो सकती है, ये टाइट नहीं होनी चाहिए। अब आगे बताएंगे आपको। यहाँ पे लगेगा ऑयल पंप, जो प्लास्टिक की गिरारी थी वो ड्राइव कर रही थी। ये देखिए इसके साथ घूमेगा ये। देखिए ऑयल पंप इससे ड्राइव होता है। क्रैंक वगैरह सब सेट कर दिया है। अब यहाँ पे वेट का बेरिंग है, यहाँ पे एक कवर लगेगा 10 mm के बोल्टों के अंदर, वो लगाएंगे। ये कवर लगाएं इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो और शेयर कर दो फ्रेंड्स। इसकी पैकिंग वगैरह कुछ नहीं आता, ट्यूब से ही चेपना पड़ता है सब कुछ। इसकी मेन सील अपडेट करेंगे हम। इसकी मेन सील लगा दी है हमने। ये स्पेस के बराबर रहनी चाहिए, चारों तरफ से 360 डिग्री के बराबर होनी चाहिए, ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए। ये यहाँ पे फ्लाई व्हील भी लगा दिया है। इसके 5 बोल्ट आते हैं,
14 mm के। यहाँ पे क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट लग जाएगी। यहाँ पे रबड़ रिंग वगैरह देखिए, ये 3 रबड़ की रिंगें लगती है। ये पुराने वाले पंप से लगाई है हमने, ये नया ऑयल पंप है, इसी के कारण ये सीज हुआ था। ये हम अब नया इंस्टॉल करेंगे। इसमें 10 mm के बोल्ट आते हैं 6। देखिए कैसे इंस्टॉल होता है। ये देखिए इसमें कट का स्लॉट है। ये 10 mm के बोल्ट है ऑयल पंप के। ये टाइट कर दें अच्छी तरह से। एक बोल्ट इसके अंदर आता है ऑयल पंप, यहाँ पे फिल्टर लगेगा, फिल्टर के अंदर है ये बोल्ट। इंस्टॉल कर दिया है हमने। इसमें ऑयल वगैरह अच्छी तरह से दे दें। ये फ्लाई व्हील टाइट हो गया है। यहाँ पे टाइट होने के बाद में यहाँ पे हमने क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट भी लगा दिए है। इसके 12 mm के बोल्ट आते हैं 6। अच्छी तरह से चेक कर ले क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट सही है या ख़राब। महिंद्रा एंड महिंद्रा की है, ये ओरिजिनल है, अभी तक गाड़ी के साथ आई थी वही है। अभी ये हाफ इंजन है, इस हाफ इंजन को हम गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद में हेड वगैरह सब इसके अंदर, और भी कुछ होता है वो सारा प्रोसेस अंदर रखने के बाद ही करेंगे गाड़ी के। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो देखते रहिए और लाइक करते रहिए। ये ऊपर के भी हाउसिंग के बोल्ट लगा दिए हैं सारे। अब यहाँ पे देखिए सिलेंडर लाइनर लगेगा, इसके लिए स्टेट लगा रहे हैं। स्टेट के अंदर 8 mm के ऊपर डेबरी टाइप आती है, इससे टाइट हो जाते हैं। देखिए यहाँ पे इसमें पिस्टन इंस्टॉल होगा, रिंग वगैरह सब इंस्टॉल करेंगे। चारों स्टेट लगा दिए हैं हमने। तो आगे की प्रोसेस देखिए क्या करते हैं। अब रिंग इंस्टॉल करेंगे अपन। तीनों रिंगों पे टॉप लिखा होगा, वो टॉप ऊपर की साइड रहेगा। जैसे देखिए टॉप ऊपर है ना, ये सेकंड रिंग है, कंप्रेसर रिंग बोलते हैं इसे। ये इसकी टॉप रिंग। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये तीनों रिंग इंस्टॉल कर दिए इसमें। ये ऑयल रिंग, ये कंप्रेसर रिंग और ये टॉप रिंग। ऑयल रिंग पे ये जाली वाली रिंग आती है, कोई भी रिंग हो उस पर मार्क होगा, रेड येलो कोई भी ग्रीन कोई भी हो सकता है। ये कट की साइड में रहता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये ध्यान रखिए। और टॉप रिंग टेपर आती है ऊपर से। ठीक है, और ये वाली टेपर नहीं आती। फर्क आपको दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स। तो टॉप रिंग होगी वो दबाने में ऐसे हार्ड होगी, कंप्रेसर रिंग से थोड़ी सी ज़्यादा। ये होल DI गाड़ी होती है, उसमें ये होल होता है। अब हम इसको सिलेंडर लाइनर में फिट करेंगे। ये तीनों रिंग है, इसके ये गैप है, ये देखिए आमने सामने कभी भी नहीं रहने चाहिए। एक ये इधर है, एक इधर है, और ये एक इधर है। ये सारे विपरीत दिशा में रहेंगे एक दूसरे की। अच्छी तरह से क्लीन हो जाएगा ये डीजल से धोने के बाद। रिंग क्लेंजर भी अच्छी तरह से साफ कर ले, डस्ट वगैरह नहीं होना चाहिए रिंग सेट करते टाइम। ऑयल लगा दें इनके। देखिए इसके रिंग के एक भी आमने सामने नहीं है, और सब विपरीत दिशा में है। ये देखिए पिस्टन इंस्टॉल हो गया इसके अंदर। दूसरी साइड से बाहर आ रहा है, जितनी गदर पिन इसमें आ जाए उतना ही निकालेंगे बाहर।
देखिए गज़ल पिन इसमें डल गई है। अब यहाँ पे कनेक्टिंग रॉड डाल के ये अंदर इंस्टॉल कर देंगे। इस पर यहाँ पे पैकिंग वगैरह कुछ नहीं आता है, इसलिए थोड़ी ट्यूब लगा दें। ये देखिए इसमें एक ये रिंग लगती है, ये रबड़ की रिंग है, ये ऑयल है, इसके लिए खास कर रिंग लगती है। कनेक्टिंग रोड पे ऑयल वगैरह दे रहे हैं। गज़ल पिन इंस्टॉल हो गया। अब यहाँ पे लॉक लगा देंगे हम। गज़ल पिन की लॉक भी लगा दिया हमने। देखिए फ्रेंड्स, ये भी इंस्टॉल हो गया। अब यहाँ पे लगेगा ऊपर इसके सिलेंडर हेड। ऑयल वगैरह देके सिलेंडर हेड रख देंगे ऊपर। ये सिलेंडर हेड कसती है, इसके 4 बोल्ट आते हैं 18 mm के, 2 अंदर और 2 बाहर। ये रोकर चीज़ है इसकी, ऑटोमेटिक आती है, ऑयल के प्रेशर से सेट होती है। यहाँ पे इंजेक्टर लगेगा, ये आउटलेट मैनिफोल्ड के लिए। ये कैम शाफ्ट भी लगा दिया है यहाँ पे। कैम सेंसर का ये टो है, ये हाई प्रेशर फ्यूल पंप को कंट्रोल करता है, वो इसी से चलता है। ये देखिए पंप इसी से गाइड होता है, अप डाउन। इसके 12 mm के बोल्ट है। इसका वाटर एल्बो है, इसके अंदर देखिए थर्मोस्टेट वाल लगा हुआ है। ये 80 का टेम्परेचर आता है तब ये खुलता है और पानी का सर्कुलेशन चालू हो जाता है। वाटर एल्बो के 6 mm के एलन की बोल्ट आते हैं, ये टाइट करेंगे अभी हम। टाइट करते हैं अच्छी तरह से दोनों बोल्ट। फ्रेंड्स, अब अपन सबसे मेन चीज़ देखेंगे जो है इसकी इंजन टाइमिंग। इंजन टाइमिंग के लिए देखिए यहाँ पे मैंने स्पेशल टूल लिया है। इसके अंदर देखिए क्रैंक पे एक स्लॉट है, आप आराम से देख सकते हैं स्लॉट को। स्लॉट में कोई भी आप खुद का स्पेशल टूल बना के लॉक कर सकते हैं इसको। ये यहाँ पे लॉक हो गया, एकदम फिक्स बीच में रहना चाहिए ये। अब इंजन इसका लॉक हो गया पूरा, घूमेगा नहीं। अब इसकी टाइमिंग बेल्ट कैसे इंस्टॉल करते हैं ये भी बताऊंगा, और कैम की टाइमिंग बताऊंगा मैं आपको। फ्रेंड्स, बेल्ट इंस्टॉल करने से पहले ये यहाँ पे है कैम की टाइमिंग, ये भी देख लें। ये तो यहाँ से कैम डैमेज हो गई थी थोड़ी बहुत, चलेगा। ये कट का स्लॉट है, ये इसके बराबर रहना चाहिए, यहाँ पे इसके एकदम बराबर ये कट का स्लॉट। ठीक है फ्रेंड्स, अब बेल्ट इंस्टॉल करते हैं कैसे बताएंगे आपको। ये इसमें पुटी डली है, ये टाइमिंग के लिए है। टाइमिंग बेल्ट इस पर एक ग्रुप बने हुए, इस पर चलेगा। इस पर फिक्स लॉक आता है, देखिए कट है इसकी। क्रैंक की टाइमिंग हमने अभी लॉक की थी।
ये इधर एग्जॉस्टर बेरिंग है, ये इधर क्रैंक पे आ गया और ऊपर कैम पे आ गया। बेल्ट के लिए सपोर्टर आता है कैम सॉफ्ट पे। ये 10 mm के 3 बोल्ट आते हैं इसमें। ये खोल ले, बेल्ट आसानी से चढ़ जाएगी इस पे। होगी इसका कवर उतार दिया ऊपर से कैम सॉफ्ट का। ठीक है। हमने टाइमिंग बेल्ट इंस्टॉल कर दिया फ्रेंड्स। अब ये अपनी टाइमिंग सही है या गलत है, ये देखने के लिए इंजन को घुमा के देख लें। 19 नंबर के नीचे बोल्ट है, सॉरी फ्रेंड्स 19 नंबर नहीं, ये 24 नंबर बोल्ट है। एडजस्टर को 14 नंबर बोल्ट से एकदम टाइट करके बेल्ट पे टेंशन दे दें। ये मेरा टाइमिंग का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ये बताइए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। थैंक यू फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, हमने इंजेक्टर भी लगा दिया है। ये 6 नंबर एलंकी के साथ सपोर्टर के साथ ये लगता है। इसका ये कपलर भी डाल दिया है। ये इंजेक्टर से देखिए ये पाइप है, ये कॉमन रेल में लगेगी। इसकी कॉमन रेल ये है, सिंगल सिलेंडर है इसलिए कॉमन रेल के एक ही लगेगा। ये कॉमन रेल का सेंसर, और ये यहाँ पे हमने पंप भी लगा दिया है। पंप से सप्लाई आएगी कॉमन रेल को, कॉमन रेल से सप्लाई जाएगी पंप को। और रिटर्न फ्यूल के लिए देखिए ये ऊपर पाइप लगा दिया है, ये इंजेक्टर से पंप पे। और ये यहाँ पे ईजीआर सिस्टम के लिए ये पाइप है, ईजीआर सिस्टम भी लगा दिया है देखिए फ्रेंड्स। यहाँ पे अल्टरनेटर भी लगा दिया, अल्टरनेटर की बेल्ट, टाइमिंग कवर, लगभग सारा हमने कंप्लीट कर दिया है। इंजन कूलिंग सिस्टम के लिए पानी भी हमने इसके अंदर डाल दिया है। इसमें एयर निकालने के लिए पाइप यहाँ से ढीली करके स्लप लगाएं। यहाँ पे अच्छी तरह से तेल आने लगे, तेल आने आ गया है देखिए इसमें। अब इसे हम टाइट कर देंगे। 14 mm का बोल्ट आता है। सो फ्रेंड्स, अब हम महिंद्रा के जीतो के लोडिंग टेम्पो को स्टार्ट करेंगे। देखिए स्विच ऑन कर रहा हूँ मैं। ये इसके अंदर सारी बत्तियाँ आ गई। ये ऑयल की है, ये अल्टरनेटर की, और ये इंजन चेक बत्ती। स्टार्ट करेंगे अब। देखिए फ्रेंड्स, सारी लाइटें जा चुकी है। देखिए हमारा इंजन भी अच्छी तरह से स्टार्ट हो गया है। तो फ्रेंड्स, ये हमारे वर्कशॉप में महिंद्रा जीतो का इंजन और ऑयलिंग किया था। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।